आज हम लोग जा रहे हैं अपनी 1988 मॉडल आर्मी डिस्पोजेबल बुलेट को अपने हाथों से स्टार्ट करने। तो पहला ये दिन का स्टार्ट है, ये देखते हैं कि आराम से स्टार्ट होती है कि नहीं। देखिए स्टार्ट हो गई है गाड़ी और इसकी आवाज़ आपको सुनाते हैं आपको। तो इसकी आवाज़ सुनाने के लिए आपको यहाँ से देखिए, इसका फील देखिए आप बस। ये देखिए इसकी आवाज़ आ रही है और आप देख सकते हैं मैंने अपनी बुलेट जो है वो हाथों से स्टार्ट कर दी है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। थैंक यू।